ये देखिए कवच के ऊपर से और ये 6 रन। महेंद्र सिंह धोनी यूपीडी। ओ माही अभी भी मार रहा है। वो स्लॉट में गेंद जरूर थी पर कवच के ऊपर से 6 लगाने के लिए आपको चाहिए होती है खास काबिलियत। ओ माही मार रहा है। महेंद्र दे धनाधन धोनी ऑन एक नोकिया, विश्व का वन ऑफ द फास्टेस्ट बॉलर, और उसको कहे तेरे लिए मेरा बाया हाथ ही काफी है। बल्ला एक बार फिर घूमा है, वाइजैक नहीं पूरा भारत झूमा है। क्या खिलाड़ी है ये। लोगों का समय आता है, इसका दौर चलता है। स्ट्राइक पे एमएस धोनी, शायद आखिरी बार वानखेड़े में बल्ला घुमाया है और इसको कहते हैं एंट्री पहले ही गेंद पर छक्का। और ये लेजेंड, ये एमएस धोनी फिर से और दूसरा छक्का, बैक टू बैक 2 लगातार सिक्सेस। एमएस धोनी वाह भाई वाह, जिसका इंतजार था। और फिर से क्या ये हैट्रिक है? हाँ ये हैट्रिक है छक्कों की। एमएस धोनी, थोड़ी आवाज सुन लेते हैं क्राउड की। ये शॉट कड़क, छक्का नंबर 7। ये भी वो शॉट है जो कभी खेला नहीं करते थे। ये अपग्रेडेड अपडेटेड वर्जन ऑफ महेंद्र सिंह धोनी। ठाकुर सामने जो खिलाड़ी है उसके नाम में बहुत यश है, पूरे विश्व में इनका यश है। गेंद स्लॉट में डालते हो वो बहुत दूर वाले प्लॉट में डालते हैं। क्या बात है, इस बार कवच के ऊपर से उड़ा के मारा है। ये इस साल का इनका पहला चेन्नई में है छक्का। ये ऐसा बोला है धोनी ने। छक्का मार दिया है यहाँ पे एमएस धोनी। मार दिया दिल में एक हाथ से। यश के सामने धोनी, फुल टॉस, ये गेंद ये ऊपर, वो बहुत दूर, ये चली गई है स्टेडियम से बाहर। इस गेंद को भूल जाइए अब आप। इनक्रेडिबल शॉट महेंद्र सिंह धोनी। भाई माही का नाम लो, अब अपना दिल थाम लो। अब मंगवा लो ये गेंद, अब आपको लानी पड़ेगी नई गेंद। गई गेंद बाहर ग्राउंड के।